कैसे हो दोस्तों। आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल ट्रिपल ए ऑल अबाउट एनिमल्स पर। दोस्तों, जैसा कि आपने टाइटल में पढ़ा होगा, तो आज अपने चर्चा करेंगे कैनल कफ के बारे में। ये एक ज़्यादा गंभीर बीमारी तो नहीं है, लेकिन अगर फैलाव के हिसाब से देखें तो ये बहुत ज़्यादा गंभीर हो जाती है। आपने अपने कभी देखा होगा घरों में, जहाँ नॉर्मली स्ट्रीट डॉग देखे होंगे जो खांसते रहते हैं और उनकी भूख कम हो जाती है, हल्का बुखार रहता है, सुस्त रहने लग जाते हैं, नाक से पानी आता है, आंखों से पानी आने लग जाता है, छींकें आती रहती हैं। तो अगर आप ये सिम्टम देख रहे हैं तो समझ लीजिए ये कैनल कफ के सिम्टम हैं। तो ये जो आपका डॉगी है, आप इसकी चपेट में ना आए तो इसके लिए आप वैक्सीन ले सकते हो, प्रॉपर शेड्यूल फॉलो कर सकते हो। दोस्तों, जो कैनल कफ है ये ऐसे डॉग के संपर्क में आने से जो पहले से कैनल कफ से ग्रस्त है, जहाँ उसके कोई भी खिलौने या जूठा खाना है, कोई भी ऑब्जेक्ट है उसका, तो उसके संपर्क में आने से आपका जो डॉगी है वो भी कैनल कफ की चपेट में आ जाता है। तो इसके बचाव के लिए आप उस डॉगी से उसे दूर रखें, उसका जो जूठा खाना है वो ना दें, और इसका बचाव यही है भी आप इसकी वैक्सीन अपने डॉग को लगवा लें। जो इसका प्रॉपर वैक्सीन शेड्यूल है, जब आप अपने छोटा पपी लेके आते हो तो उसे 6 से 8 वीक की एज पर आप उसे कैनल कफ की वैक्सीन लगवा लीजिए, और 2 या 4 वीक के बाद उसे बूस्टर डोज ज़रूर लगवाइए। नहीं तो इतनी इम्यूनिटी उसमें गेन नहीं हो पाएगी अगर आप बूस्टर डोज नहीं ले रहे हो। और जो बड़े डॉग हैं तो आप उनको साल में 2 बार या साल में 1 बार वैक्सीन लगवा सकते हो। 2 बार का मतलब, जैसे आप अपने डॉगी को ज़्यादा मेले प्रदर्शनी में लेकर जाते हो तो वहाँ पे आपका डॉगी ऐसे किसी दूसरे डॉगी के संपर्क में आ सकता है, तो इसलिए आप उसको 2 बार वैक्सीन लगवा सकते हो। नॉर्मली जो आप अपने डॉगी को घर पे ही रखते हो तो 1 डोज से काम चल जाएगा। अगर आपका कुत्ता ज़्यादा बीमार हो गया है, कैनल कफ ज़्यादा ऐसी सीवियर कंडीशन में है, जैसे वैसे तो नॉर्मली ये 3-4 वीक में अपने आप सही हो जाती है, लेकिन कई बार फिर भी 6 से 7 वीक लग जाते हैं, सही नहीं हो पाती और ज़्यादा कंडीशन बिगड़ती जाती है। तो आप अपने वेटनरियन से कंसल्ट करिएगा, जो आपको अच्छे एंटीबायोटिक वगैरह जहाँ कोई भी कफ सिरप है वो दे, जिससे आपका डॉगी रिकवरी कर सके। अगर आपके कुत्ते को कैनल कफ हो गई है तो आप नॉर्मली जो घर पे आप उपचार के लिए ट्राई कर सकते हो, आप उसे शहद आधा या 1 चम्मच गुनगुने से पानी में 1 कप गुनगुना पानी ले लीजिए और उसमें मिला के उसको आप दे सकते हो दिन में 2 या 3 बार, उसकी कंडीशन के आधार पर। अगर ज़्यादा कंडीशन ख़राब है तो आप 3 बार भी दे सकते हो। उसके अलावा आप उसे स्टीम दे सकते हो, जिससे उसे काफ़ी रिलीफ मिलेगा। लेकिन अगर फिर भी अगर आपका कुत्ते को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, सही नहीं हो रहा है, यानी कि ज़्यादा सीवियर कंडीशन में पहुंच गया है, तो आप अपने वेटनरियन से कंसल्ट कर सकते हैं, उनसे सजेशन ले सकते हैं। जो आपका वेटनरियन उसके सिम्टम के आधार पे उसे ट्रीटमेंट करेगा, एंटीबायोटिक्स वगैरह, जहाँ कफ सिरप है, कुछ भी जो उसके सिम्टम के आधार पर उनका ट्रीटमेंट करेगा। वैसे तो ये ज़्यादा गंभीर नहीं है, लेकिन गंभीर रूप ले लेती है, जैसे बैक्टीरिया से होती है। कई बार अन्य जो वायरस वगैरह हैं उनका भी साथ में इन्फेक्शन होने से तो ये डिस्टेम्पर का रूप ले लेती है, जहाँ कोई अदर डिजीज़ के रूप में भी भयंकर रूप में सामने आ जाती है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आपके मन में सवाल है तो आप कमेंट कीजिएगा, आपके सवालों के ज़रूर जवाब दिए जाएंगे। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ में जो बेल आइकन है उस पर प्रेस ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स। और हाँ दोस्तों, किसान भाइयों और पशुपालकों के लिए हमने एक पशु देखभाल नाम से एक नया चैनल बनाया है, तो आप उस पर विजिट जरूर कीजिएगा। उस पर आपको आपके पशुओं से संबंधित, उनके रोगों से संबंधित ऐसी वीडियो लगातार मिलती रहेंगी जो आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकती हैं। तो उसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस पर विजिट करके उसको सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, हमें सपोर्ट कीजिएगा। आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाते रहेंगे। थैंक यू दोस्तों।